वेलकम आज के जो एक्शन वीडियो है वो कुरान और हम, ये नुमान अली खान की एक वीडियो है जिसमें उन्होंने मेंशन किया है कुरान और हम। तो इस वीडियो में देखने के बाद ही हमें पता चलेगा कि वो हम लोगों से कैसे कोरिलेट करती है कुरान। और ये जो है जियो टीवी बाय हमजा रिकॉर्ड्स है ये वीडियो। तो इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। ये मेरे एक बहुत प्यारे से सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट किया था कि मैं इस वीडियो पे भी रिएक्शन करूँ। यू ऑल आर माई लवली ऑडियंस। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फिर एंड में एज यूजुअल डिस्कस करेंगे कि इस वीडियो में क्या अच्छे अच्छे पॉइंट्स मेंशन किए गए। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان کریم ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اس سیریز میں میں پہلے اس ایپیسوڈ میں آپ کو تھوڑی سی تعارفی باتیں کر دوں آپ کے ساتھ اپنے بارے میں اور اس پروگرام کے بارے میں ان شاء اللہ، اور پھر اگلے حلقات سے پھر قرآن کے بارے میں کچھ بحث ہوگی۔ پہلی بات اپنے بارے میں تھوڑی سی کہ میرا تعلق آپ کو تو پتہ ہی ہے پاکستان سے ہے، لیکن میں پاکستان میں بہت کم رہا ہوں۔ میں پاکستان میں تقریباً ایک سال سے بھی کم رہا ہوں، وہ بھی ملا جلا کے، یعنی کچھ مہینے ایک دفعہ، کچھ مہینے ایک دفعہ۔ زیادہ تر یعنی اکثر وقت جو میں نے پاکستان میں گزارا ہے، میں نے ایک وقت میں 9 مہینے گزارے ہیں، وہ بھی 8ویں جماعت کے 9 مہینے تھے، اور اس کے بعد پھر ہم یہاں پہ آ گئے تھے۔ میرا کچھ وقت سعودی میں گزرا، اس سے پہلے جرمنی میں، اور یہاں میں 14 سال کی عمر سے ہوں امریکہ میں۔ اچھا، شروع کی تعلیم میری کیونکہ اردو میڈیم میں تھی، اس لیے میں اردو پڑھ بھی لیتا ہوں، لکھ بھی لیتا ہوں، بول بھی لیتا ہوں الحمدللہ، لیکن اس وقت سے چھوٹی نہیں ہے، اردو کے ساتھ رابطہ میرا بالکل منقطع نہیں ہوا، مسلسل رہا ہے۔ لانگ اسٹوری شارٹ، میں جب ہائی اسکول میں تھا یہاں پر، تو کیونکہ ہماری دینی تعلیم جو افیشل پاکستان کی دینی تعلیم ہوتی ہے، اس میں دینیات تو ہیں لیکن دینیات پہ کوئی خاص زور نہیں دیا جاتا۔ یعنی آپ کچھ صورتیں آپ پڑھتے ہیں، کچھ صورتوں کی تشریح پڑھتے ہیں، وہ 30ویں سے 12 کی ہوتی ہیں، چھوٹی صورتیں، وہ کچھ یاد کرتے ہیں، ان کی تشریح پڑھتے ہیں، سیرت میں سے کچھ واقعات پڑھتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ زیادہ بحث نہیں ہوتی دین کے اوپر۔ اور اگر آپ کا کوئی دین کا کانسیپٹ بھی ہے قرآن کے بارے میں، جو آپ کی معلومات ہیں وہ صرف تقریباً اسی تعلیم سے ہیں، یا ایک دو چیزیں جو آپ نے کبھی خطبے میں کہیں سن لی ہوں وہ آپ کو پتا ہے، اس کے زیادہ، اس سے مزید عام مسلمان کو قرآن کے بارے میں کوئی زیادہ علم نہیں ہے۔ مجھے بھی نہیں تھا، میری فیملی کو بھی نہیں تھا۔ تو جب یہاں پر آئے تو میں ہائی اسکول میں تھا، اور تقریباً یہی کہہ لیں کہ پہلے 2 سال کے اندر اندر میرا دین سے بالکل واسطہ ختم ہو گیا، یعنی یہاں تک کہ جمعہ کی نماز بھی میں نہیں پڑھتا تھا۔ ایک وجہ تو یہ تھی کہ اسکول فرائیڈے کو یہاں پہ ہوتا ہے، آف نہیں ہوتا۔ دوسرا یہ تھا کہ دل بھی نہیں چاہتا تھا جانے کو، کیا فائدہ جانے کا، سارے میرے دوست نان مسلمس تھے، تو میرا تمام ماحول جو ہے وہ دین سے بالکل کٹ ہو چکا تھا ایک طرح سے، اور میں بالکل امرس ہو گیا تھا۔ اردو بھی بولنی میں نے چھوڑ دی تھی، انگلش میں ہی بات کرتا تھا، انگلش میں ابو امی بھی اردو میں بولتے ہیں تو میں انگلش میں جواب دیتا تھا۔ یو نو ایک طرح سے ایک شرم آتی ہے اردو بولنے میں، جب یہاں آ جاؤ یو ہیو ٹو یو نو بلینڈ ود ایوری بڈی ایلس، سب کے ساتھ مکس ہونا پڑتا ہے، رائٹ؟ تو آئی واز کمپلیٹلی امرس۔ اچھا، پھر ابو کی ٹرانسفر ہو گئی، ابو فارن سروسز میں تھے تو ان کی ٹرانسفر ہو گئی واپس پاکستان، لیکن میں یہاں اپنی پڑھائی کے لیے واپس رہ گیا، کنٹینیو کی اپنی ایجوکیشن یہاں پر۔ تو اب میں اکیلا تھا، تو پہلی جو ایک چیز تھی وہ انسان کو تھوڑا انسان رکھتی ہے، وہ والدین ہوتے ہیں۔ اب وہ بھی نہیں تھے، میں اکیلا تھا نیو یارک میں۔ تو یو کین امیجن، جو کرنا ہے کرو، جیسے کرنا ہے کرو، نماز کا کوئی اہتمام نہیں، دین کا کوئی اہتمام نہیں، دوست زیادہ تھے میرے غیر مسلم دوست تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے، بڑا احسان ہے کہ کالج کے دنوں میں ایک دوست سے ملاقات ہوئی جو مجھے گھر رائڈ دیا کرتا تھا۔ یعنی میں عام طور پہ میں ٹرین لے کے، سب وے لے کے گھر جاتا ہوں، 1.5 گھنٹہ لگتا تھا مجھے گھر پہنچنے میں، اس کے پاس گاڑی تھی، اور شاید میں نے دوستی بھی اسی لیے کی تھی کہ اس کے پاس گاڑی تھی۔ تو وہ گاڑی میں مجھے چھوڑا کرتا تھا گھر۔ تو ایک دفعہ وہ گھر، ہم رستے میں جا رہے تھے تو ٹریفک زیادہ تھی، تو اس نے مجھ سے کہا، یار اگر تم برا نہ مانو تو میں ذرا روک کے نماز پڑھ لوں۔ اچھا، پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ نماز کے دوران ڈرائیو کر رہے ہوں، تو کبھی مجھے احساس نہیں ہوا کہ یہ نمازی ہے۔ تو اس نے مجھ سے کہا، برا نہ مانو تو میں ذرا پل اوور کر کے نماز کر لوں۔ اس وقت آپ اندازہ کریں، مجھے تقریباً 2 سال تو ہو گئے ہوں گے میں نے نماز نام کی کوئی چیز نہ سنی نہ پڑھی، نہ عید کی نماز، نہ جمعہ کی نماز، کچھ بھی نہیں۔ میں نے کہا، پڑھ لو، جو کرنا ہے وہ کرو، تم کرو۔ تو وہ کسی مسجد میں گھوم گھما کے گیا کوئنس کے اندر، گاڑی باہر پارک کی، اندر چلا گیا۔ اب مجھے برا لگا کہ یار میں باہر بیٹھا ہوں، وہ اندر جا کے نماز پڑھ رہا ہے، میں بھی اندر چلا گیا۔ اب مجھے یہ بھی نہیں یاد کہ وضو کیسے کرتے ہیں، تو میں نے وضو کے بغیر نماز پڑھی، ایسے ہی اس کے ساتھ ہی کھڑے ہو کے اس کو فالو کر کے نماز پڑھی۔ واپس آئے تو ایک دل میں احساس ہوا کہ یار یہ کیوں چھوڑ دی میں نے نماز۔ پھر میں نے نماز سیکھنی شروع کی دوبارہ سے،
दोबारा छोटी सूरतें याद की, वो भी याद नहीं थी, दोबारा याद की, फिर दोबारा नमाज़ पढ़नी शुरू की। और फिर एक दफ़ा जब नमाज का चस्का पड़ा तो पांच वक्त की नमाज़ पढ़नी है। पहले तो ये हुआ कि यानी दिन के आखिर में पांचों नमाज़ें इकट्ठी कर लो। फिर थोड़ा बहुत सीखा तो पता चला कि नमाज़ को अपने वक्त पे पढ़ना पड़ता है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है, इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबा मौकूता, नमाज मोमिन पर एक ऐसी चीज़ है जो ऐसा कानून है जो वक्त पर है, मौकूत, उसके ख़ास अवकात हैं। तो ठीक है, अब वक्त पर नमाज़ पढ़नी शुरू की। अब वक्त पर कभी कॉलेज क्लास चल रही है तो बीच में से छोड़ के हॉलवे में कभी क्लास हो रही है, कभी कहीं यू नो सबवे में है तो सबवे स्टेशन पे साइड पे होकर नमाज़ हो रही है। तो नमाज़ जब थोड़ी पढ़नी शुरू की तो एहसास हुआ कि कुछ पता नहीं पढ़ क्या रहा हूँ, मुझे समझ नहीं आती पढ़ क्या रहा हूँ। तो किसी ने तोहफे में मुझे इंग्लिश ट्रांसलेशन दी कुरान की, यूसुफ़ अली की ट्रांसलेशन, मुझे अभी तक याद है, रहमतुल्लाह, उनकी ट्रांसलेशन थी उर्दू की और इंग्लिश की। और उनकी इंग्लिश अगर आपने पढ़ी हो तो इट्स फील्स लाइक शेक्सपियर, बहुत मुश्किल अंग्रेज़ी है। तो वह मैं सबवे में पढ़ने की कोशिश करता था लेकिन समझ नहीं आती थी क्या कह रहे हैं। फिर मैंने उर्दू तर्जमा पढ़ने की कोशिश की, उर्दू में मैं और कन्फ्यूज़ हुआ, क्योंकि उर्दू में जब तर्जमा करते हैं तो वो लफ्ज़ा लफ्ज़ा तर्जमा करते हैं ना, तो वो ये नहीं कहते मैं शुरू करता हूँ, कहते हैं करता हूँ शुरू, इस तरह उल्टी तरतीब में लिखते हैं तर्जुमा। और फिर साइड पे बड़े मोटे मोटे हाशिए होते हैं जो किसी इंसान को समझ नहीं आते, तो वो आई गिव अप, मैंने कहा ये तो मेरे समझने से बाहर है। यानी कुरान पढ़ने से ज़्यादा जवाब आने के बजाय ज़्यादा सवाल जहन में आने शुरू हो गए, ये सब्जेक्ट एकदम से ऐसे चेंज क्यों हो गया, ये बार बार बात दोहराई क्यों जा रही है। अगर ये सूरह, इसका नाम सूरह बकरा है तो इसमें गाय के अलावा औरत की दूसरी बातें क्यों हो रही हैं। अगर इस सूरत का नाम आले इमरान है तो इसमें इमरान की फैमिली के बारे में बात होनी चाहिए, और क्या बात क्यों हो रही है यहाँ पर, और ये क्या चीज़ है, ये चक्कर है, कुछ मदनी है कुछ मक्की सूरत है। अगर अच्छा मक्की पहले थी मदनी बाद में थी तो शुरू में ही सारी मक्की क्यों ना कर दी, आखिर में सारी मदनी क्यों ना कर दी, ये सवाल मेरे जहन में आने शुरू हो गए। अच्छा मैं अब सवाल पूछूँ भी तो किससे पूछूँ, पूछने वाला जवाब देने वाला नहीं। अच्छा अब आगे थोड़ी और कहानी चली, एक मौका मिला मुझे, डॉक्टर अब्दुल समी आए हुए थे पाकिस्तान से, वो मेरा ख्याल है फैसलाबाद में होते हैं अब। रोज़ रात को 20 तरावी और हर चार रकात के बाद जो चार रकात में पढ़ा गया उसका तर्जुमा और तफसीर, और हल्की सी तफसीर यानी तर्जुमा ही कह लें, लेकिन मुसलसल तर्जुमा, कोई मुश्किल बात हो तो उसका थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया लेकिन चलते रहे रवानी के साथ। तो रोज़ाना एक सिपारे का तर्जुमा और तफसीर, यानी रात को एक एक दो दो बजे तक उनका प्रोग्राम चलता था। तो मैं एक दफ़ा गया, मैंने सुना, मैंने पहली दफ़ा समझा कि मुझे कुरान वाकई समझ में आना शुरू हो गया है। तो मैं रोज़ाना गया, मैं 30 दिन मुसलसल उस प्रोग्राम में गया दौरा तर्जुमा कुरान में। और उस प्रोग्राम के आखिर में मैंने उनसे जाके कहा कि आप जो काम करते हैं मैंने ये काम करना है। आई वॉज सो इंस्पायर्ड, पहली दफ़ा मुझे एहसास हुआ कि मैं पूरी ज़िंदगी मुसलमान रहा हूँ लेकिन मुझे ये पता नहीं था ये कुरान है क्या चीज़। पहली दफ़ा मुझे एहसास हुआ कि कुरान में कोई ऐसी बात है जो मुझसे की जा रही है। तो मैंने उनसे कहा कि मैं जो आप काम करते हैं मैं करना चाह रहा हूँ। तो उन्होंने मुझसे कहा हाँ बहुत आसान है, अरबी सीख लो। फिर मैंने कहा अरबी कहाँ सीखूँ? तो कहते हैं मेरी क्लास दो दिन में शुरू हो रही है, आ जाना। उनका 3 हफ्ते का कोर्स था, 3-3 घंटे का रोज़ाना का। तो मेरी रूटीन ये थी, मैं सुबह जॉब पे जाता था, फिर वहाँ से कॉलेज जाता था, फिर वहाँ से यहाँ मस्जिद आता था 3 घंटे की क्लास करने, फिर दोबारा अगले दिन सुबह 5 बजे दोबारा रूटीन शुरू। 20-20 घंटे मेरे तकरीबन दिन होते थे उनके साथ अरबी पढ़ी 3 हफ्ते। 3 हफ्ते को बड़ी बात नहीं है। 3 हफ्ते का कोर्स ख़त्म करने के बाद उन्होंने नोटिस किया कि मेरी को खास दिलचस्पी थी अरबी में, और अल्लाह ताला ने भी जहन खोल दिया अरबी की तरफ। वैसे बाकी क्लासों में मैं बड़ी चैन से सोता हूँ, अरबी क्लास में मुझे नींद नहीं आई है। तो उन्होंने कहा कि तुम ऐसा करो तुम मेरे साथ दोबारा पढ़ लो यही कोर्स। तो उन्होंने मुझे 1-on-1 3 मजीद हफ्ते जस्ट पर्सनली मुझे और पढ़ाया 3 हफ्ते। और फिर उसके बाद उनकी फ़्लाइट वापस पाकिस्तान जा रही थी। तो उन्होंने कहा अच्छा अब तुम्हें मुझे पेमेंट करनी है। जाते दिन आखिरी दिन मुझे कहते हैं, डॉक्टर साहब कहते हैं मुझे पेमेंट करनी है। तो मैंने कहा आप जो कहें, पैसे तो मेरे पास थे नहीं, खैर पेमेंट क्या करूँगा मैं, शायद मैं फ़िश सैंडविच लेके आया था मैं उनको दे देता। तो कहते हैं अब तुम्हें पढ़ाना है, जो मैंने तुम्हें पढ़ाया वो तुम्हें पढ़ाना है। डॉक्टर साहब मैंने 6 हफ्ते पढ़ा है, मैं क्या पढ़ाऊँगा, मुझे क्या पता है। नहीं जिसको पढ़ा सकते हो पढ़ाओ, बस पढ़ाओ। ओके आप कहते हैं तो पढ़ा देता हूँ। फिर मैंने अपने कॉलेज में अरबी पढ़ानी शुरू की, दोस्तों को अरबी जो सुने ना सुने उसे मैंने अरबी पढ़ानी शुरू कर दी। घर में अरबी पढ़ानी शुरू कर दी, शादी हुई तो वाइफ को अरबी पढ़ानी शुरू कर दी, किसी को नहीं छोड़ा, बस अरबी पढ़ानी शुरू कर दी एक तरफ से शौक। और जितनी अरबी पढ़ूँ फिर मुझे एहसास हुआ कि ठीक है मुझे कुछ फंडामेंटल्स कुछ बेसिक अरबी तो आ गई है डॉक्टर साहब की वजह से, लेकिन मुझे अपनी तालीम भी आगे करनी है। मेरे पास इतना इल्म नहीं है कि मैं पूरी तरह कुरान को समझ सकूं। ठीक है अब कुछ कुरान समझ आना शुरू हो गया है।
जब मैं नमाज में खड़ा होता था तो काफ़ी हद तक, मेरा ख्याल है 50% कह लें, मुझे खुद एहसास होता था कि बात समझ में आ रही है, लेकिन फिर भी 50% बाकी था, राइट। और अभी भी मैं कॉलेज स्टूडेंट था, अभी मेरी फुल टाइम जॉब भी थी और ये पार्ट टाइम का सिलसिला था कुछ दोस्तों के साथ, ऐसे ही जो भी फ्री टाइम मिले उसमें। फिर अल्लाह ताला ने और दरवाज़े खोले। इसके बाद कुछ थोड़े बहुत पैसे जमा होते थे तो मैं अरबी की किताबें ख़रीदता था, तो अरबी की किताबें ख़रीद के मैंने ख़ुद से पढ़ना शुरू कर दिया, क्योंकि बेसिस तो थी, डॉक्टर साहब ने एक बेसिक तालीम दे दी थी, तो ख़ुद से मैंने अपने आप को एडवांस करने की कोशिश की। तो मदीना का करिकुलम, फिर रियाद का करिकुलम, फिर इजिप्ट का करिकुलम, अल अरबिया तो बिना यदैक, फिर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का करिकुलम, फिर जॉर्जटाउन यूनिवर्सिटी का करिकुलम, एक के बाद दूसरा मैंने ख़ुद से पढ़ना शुरू किया। और जहाँ कहीं फंस जाता, क्योंकि न्यूयॉर्क में था वहाँ इमाम बहुत हैं, तो किसी मस्जिद में गए, किसी अरब इमाम से पूछ लिया ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, वरना ख़ुद से मुताला कंटिन्यू किया मैंने। अच्छा, इस दौरान क्योंकि मेरे नज़दीक जो मेरी मोटिवेशन थी अरबी पढ़ने की, वो असल थी कुरान समझना। मैं सिर्फ अरबी इसलिए पढ़ना चाहता था कि मुझे कुरान डायरेक्टली समझ आए और ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा समझ आए। अच्छा, जैसे मेरी अरबी पढ़नी शुरू हुई तो मुझे ये एहसास हुआ कि जो कुरान में पहले पढ़ भी चुका हूँ ना, वो भी मुझे असल में समझ नहीं आया था। यानी उसमें एक गहराई थी जो मैंने उसको अंडर एस्टिमेट किया था। मैं समझा था कि समझ आ गई बात, ये लफ्ज़ है, इसका ये मायना है, लेकिन बाद में पता चला कि इसके और बहुत गहरे मायने भी हैं। तो फिर मुझे एहसास हुआ कि शायद मेरे फहम में और मेरी अंडरस्टैंड में कुछ चीज़ मिसिंग है। अच्छा, इस दौरान क्योंकि कुरान से दिलचस्पी थी और अरबी इतनी मेरी एडवांस थी नहीं कि मैं ख़ुद से जाके तफसीर पढ़ सकूँ अरबी की, तो उर्दू इंग्लिश में ज़्यादा तफसीरें हैं नहीं, तो फिर मैंने उर्दू तफसीरें पढ़नी शुरू की। मुफ्ती मोहम्मद शफी रहमतुल्लाह, उनकी मारिफुल कुरान, अभी तक मैं उसका मुताला करता हूँ, तदब्बुरुल कुरान, अमीन हसन इस्लाही साहब, इब्न कसीर का उर्दू तर्जुमा, जो भी तफसीरें मुझे मिली, तफसीर मजहरी जो भी मिला, तफसीर उस्मानी, वो मैंने कॉपीज़ लेके उनको पढ़ना शुरू किया। लेकिन फिर भी मुझे एहसास होता था कि कुछ मिसिंग है, जब तर्जुमा पढ़ा कोई चीज़ मिसिंग है, कुछ समझ नहीं आ रही बात। तो फिर मैंने अपने आप को फ़ोर्स किया अरबी सुनने पर, यानी जो अरब उलमा हैं उनके जो कुरान के लेक्चर्स हैं। अब मुझे इतनी अरबी आती नहीं है कि मैं सुन के समझ सकूँ, लेकिन फिर भी मैंने अपने आप को फ़ोर्स किया कि सुनूँ, बैठ के एक ही लेक्चर एक घंटे का है तो मैं 20-20 दफ़ा सुनूँ जब तक समझ नहीं आ जाए। एक एक लफ्ज़ जो नहीं आता वो लिख लूँ, डिक्शनरी में जाके ढूंढूँ, और उन्होंने बैठ के फिर पूरे पूरे लेक्चर ट्रांसक्राइब किए अरबी के। पहली लेक्चर सीरीज़ जो मैंने सुनी थी उसका नाम था एजाज़ुल कुरान, तारिक सुवेदान एक आलिम हैं कुवैत के, उन्होंने ये सीरीज़ की थी 16 घंटे की कुरान के मौजज़े पे। तो मैंने पहले घंटे में ही 20 पहले लेक्चर पे 20 घंटे मैंने गुजारे हैं सुन सुन के। और फिर हुआ ये कि अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद से अरबी सुनना जो है आसान हो गई मेरे लिए। अच्छा, वो लेक्चर सीरीज सुनने के बाद मुझे एहसास ये हुआ कि जो तालीम मैंने हासिल की थी कुरान पे के अंडर अब तक, यानी डॉक्टर अब्दुलसमी से, डॉक्टर इसार अहमद से, और डॉक्टर फरहत हाशमी को भी काफ़ी सुना, और बाकी जो भी उलमा मिले, यहाँ पर एक मौलाना अब्दुल सलीम है, उनकी कुरान एक्सप्लोर .com है, उनके दुरूस को सुना, उनसे जो कुछ सीखा, और अरब उलमा हैं जो बात कर रहे हैं वो ज़मीन आसमान का फ़र्क है, वो एक बात नहीं कर रहे जैसे कि वो दो कुरान पढ़ रहे हैं, माज़ल्ला मालूम होता है कि वो बिल्कुल उनका जो पर्सपेक्टिव है वो बिल्कुल ही और है। हमारे यहाँ जो स्ट्रेंथ है, जो मेरे नज़दीक है, मेरी अपनी ज़ाती बात है, हमारे यहाँ जो हमारे उलमा की बहस है इज़ वेरी फ़िलोसॉफिकल, उसमें फ़लसफ़ा बहुत है, उसमें हिकमत बहुत है, उसमें फ़वाद बहुत हैं। उनके यहाँ हर लफ्ज़ की गहराई में जाकर इस लफ्ज़ का मायना क्या है, इससे क्या फ़ायदे निकलते हैं, वो जो गहराई वहाँ मिली वो मुझे कहीं और नहीं मिली। लेकिन उनके यहाँ फ़लसफ़ा नहीं है, उनके यहाँ जदीद जो उलूम हैं और जदीद फ़लसफ़े हैं उस पर जो कुरान के ख़िलाफ़ तनकीद होती है उसका जवाब नहीं, वो हमारे यहाँ है। तो ये दो मुख्तलिफ़ दुनिया थी यानी कुरानिक स्टडीज़ की। और फिर इसी तरह मुझे उर्दू की जो उर्दू में जो मसादिर हैं, जो सोर्सेज हैं, उनके फ़ायदे, उससे मैंने फ़ायदा उठाना शुरू किया। दूसरी तरफ अरबी में जो सोर्सेज थी उनसे मैंने फिर फ़ायदा उठाना शुरू किया। अच्छा, अरबी में जब मैंने ये सीरीज़ पढ़ी, पहली दफ़ा स्टडी की जो मौलाना तारिक सुवेदान की सीरीज़ थी, उसके बाद मुझे ये एहसास हुआ कि कुरान में जो खूबसूरती है, असल खूबसूरती, वो उसकी अरबी में है, और उसके तर्जुमे में आप उसका मैसेज तो समझ सकते हैं, यानी ओवरऑल जो बात की जा रही है वो अरबी में आप समझ सकते हैं, लेकिन कुरान की खूबसूरती सिर्फ अरबी में ही समझ आएगी। What makes the Quran beautiful? और ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं, कुरान के मैसेज को समझना और कुरान की खूबसूरती को अप्रिशिएट करना, ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। कोई आर्किटेक्ट आपको इंजीनियरिंग बता सकता है कि ये बिल्डिंग किस फाउंडेशन पे बनी है, इसके कॉलम कहाँ पर हैं, कितने फ्लोर ऊपर जा सकती है, इसका स्ट्रक्चर कितना पुराना है, ये चीज़ें वो बता सकता है, लेकिन बिल्डिंग की खूबसूरती एक और मामला है, बिल्डिंग का इंटीरियर डिज़ाइन एक और मामला है, वो आर्किटेक्ट का मसला नहीं है, वो डिज़ाइनर का मसला है, ये दो अलग अलग बातें हैं।
मेरे नज़दीक अब तक सारा मेरा फोकस था कुरान के पैगाम पर, कुरान के मैसेज पर, कुरान को समझने पर, लेकिन मुझे कभी इस बात का एहसास भी नहीं हुआ कि कुरान एक खूबसूरत चीज़ है। कुरान का कलाम बहुत खूबसूरत है और उससे इंसान बहुत इम्प्रेस होता है सुनते के साथ ही। ये चीज़ें जैसे मेरी अरबी एडवांस हुई, मुझे ये बातें सामने आनी शुरू हुई, तो मैंने अपने एक टीचर से कहा, अरब थे, लिमा ला नुअल्लिम हाज़िहि अल-बलागा फिल लुगात अल-उख्रा, ये चीज़ें हम दूसरी ज़बानों में क्यों नहीं सिखाते। ये मैंने कभी उर्दू में नहीं सुनी ये बात, ना कभी इंग्लिश में सुनी, सिर्फ अरबी में ये बात सीखी, तो ये हम किसी और ज़बान में क्यों? उन्होंने मुझे साफ साफ कह दिया, هذا لا يمكن في اللغات الاخرى هذا لمن يفهم العربيه والعربيه فقط, ये मुमकिन नहीं है किसी और ज़बान में, ये सिर्फ अरबी में ही हो सकता है, ये आप किसी और ज़बान में कर नहीं सकते। कुरान की जो बलागत है, उसकी जो खूबसूरती है, वो सिर्फ अरबी में ही एक्सप्लेन की जा सकती है और किसी ज़बान में एक्सप्लेन करना उसको मुमकिन नहीं है। मेरे दिल में उनके लिए बहुत एहतराम है, लेकिन मेरे दिल में उनसे इस बात में इख्तिलाफ़ था। मेरे नज़दीक ये बात किसी और ज़बान में एक्सप्लेन किसी हद तक की जा सकती है। तो उस थियोरी को सामने रखते हुए मैंने एक प्रोग्राम तैयार किया, उसका नाम था डिवाइन स्पीच। इंग्लिश में मैंने तैयार किया था वो प्रोग्राम डिवाइन स्पीच। उनमें ये तमाम अरबी सोर्सेज जिनमें ये बातें की जा रही हैं कुरान की खूबसूरती के बारे में, उनको मैंने जमा करके उसके कुछ नोट्स बना के मैंने एक वीकेंड का सेमिनार तैयार किया। ये तकरीबन 5-6 साल पहले की बात है। ये प्रोग्राम मैंने अमरीका में तकरीबन मेरे ख्याल 100 से ज़्यादा मरतबा पढ़ाया है, ऑल ओवर, यहाँ भी, कैनेडा में भी, इंग्लैंड में भी, अभी मलेशिया में पढ़ा के आ रहा हूँ। और जहाँ तक मेरा इल्म है, मेरे इल्म के अलावा और है, जहाँ तक मेरा इल्म है, इस प्रोग्राम में तकरीबन 20 लोग मेरे सामने इस्लाम ला चुके हैं। मुझे नहीं पता था कि गैर मुस्लिम भी आए हुए हैं प्रोग्राम में, मुझे नहीं मालूम था, और मेरी नीयत भी नहीं थी किसी को दावत देना, मेरी नीयत थी बस कुरान की खूबसूरती समझाना, दैट्स ऑल, दैट्स द ओनली पर्पस। लेकिन जब वो लोग आए मुझे आगे कहते हैं, मैं अरबिक स्टूडेंट हूँ, मैं यूनिवर्सिटी ऑफ कोलोराडो में अरबी पढ़ रहा हूँ, 2 साल से पढ़ रहा हूँ, मैं नॉन मुस्लिम हूँ, मैं क्रिश्चियन हूँ, मैं अरबी इसलिए पढ़ रहा था कि मैं कुरान की गलतियाँ निकालूँ, लेकिन आपके प्रोग्राम के बाद मैं शहादत देने को तैयार हूँ, सुभानअल्लाह। तो मैंने कहा दिस इज़ इम्पोर्टेंट, यानी हम ठीक है, कुरान का पैगाम अपनी जगह ज़रूरी है, लेकिन जब इंसान कुरान की खूबसूरती को समझेगा ना, तो उसके ईमान पर एक असर पड़ता है, उसका कुरान से ताल्लुक बदल जाता है। तो मेरा कुरान से ताल्लुक बदल गया, इस वजह से मेरा और कुरान के दरमियान जो ताल्लुक है वो इट्स कॉन्स्टेंटली डिवेलपिंग। अभी तक मैं पढ़ रहा हूँ, समझ रहा हूँ, समझने की कोशिश कर रहा हूँ, और जो कुछ समझ में आता है पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इस सीरीज़ में मेरी कोशिश ये होगी कि हर 20 मिनट के सेशन में आपको कोई छोटी छोटी चीज़ें, आई कॉल देम जेम्स इन इंग्लिश, जवाहिर अरबी में कहते हैं, जवाहिर, हीरे, छोटे छोटे हीरे, एक छोटा छोटा हीरा आपको दिखा दूँ कि कुरान में ये खूबसूरती क्या है, ये खूबसूरती क्या है, ये खूबसूरती क्या है। लेकिन इस इंट्रोडक्टरी सेशन में इंशाल्लाह ताला सिर्फ पहली बात मैं आपको समझाने की कोशिश कर दूँ कि इस कोर्स का लेआउट क्या होगा। इस कोर्स में मैं कुछ बातों का, कुछ सवाल हैं जो मेरे जहन में पहले थे, मेरे ख्याल से अभी भी बहुत लोगों के जहन में होते हैं, उन सवालों का मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। सवाल कैसे? कुरान में जो कहानियाँ हैं, अंबिया के किस्से हैं, वो थोड़े थोड़े करके क्यों हैं? यानी यहाँ पर थोड़ा, फिर वहाँ पर थोड़ा, फिर वहाँ पर थोड़ा, इकट्ठे क्यों नहीं हैं? सिर्फ सूरह यूसुफ़ इकट्ठी है, बाकी सब अलग अलग हैं, तो अलग अलग क्यों हैं? कुरान में एक ही सूरत के अंदर मौजू क्यों बार बार बदल जाता है? एक ही मौजू पे बात क्यों नहीं होती? एक ही सब्जेक्ट पे बात क्यों नहीं होती? बार बार तब्दीली आती है, क्यों होती है? कुरान की तरतीब ऐसे क्यों है जैसे है? फातिहा मक्की है, बकरा, अल इमरान, निसा, मायदा मदनी है, अनआम आराफ मक्की है, अनफाल तौबा मदनी है, ये तब्दीली क्यों? इसका क्या फ़ायदा है? कुरान में इतनी रेपिटेशन क्यों है? कुरान में एक ही बात बार बार क्यों दोहराई जाती है? वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, और कभी कभी दोहराई जाती है, लेकिन दोहराई में थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है, कभी वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, कभी इन्नल्लाहा बिमा तअमलूना खबीर। और सबसे बड़ा सवाल हम बचपन से सुनते आए हैं हम में से कई लोग, कि कुरान का हर लफ्ज़ अपनी जगह परफेक्ट है, उसको अपनी जगह से हटाया नहीं जा सकता, ये अल्लाह ताला का कलाम है, इट्स परफेक्ट इन एवरी वे। तो इस सवाल को ज़रा गहराई में डूब के ये सवाल पूछना कि अच्छा, ये अल्लाह ताला ने ऐसे बात की है अरबी में 20 तरह करने की बात, आप एक बात 20 तरह से कर सकते हैं, तो अगर अल्लाह ने ऐसे बात की है, अगर इसको किसी और तरह कहा जाता तो क्या फ़र्क पड़ता? अगर किसी और तरह कह देते और क्या फ़र्क पड़ता? यही तरीका सबसे बेहतरीन क्यों है, और कोई तरीका इतना अच्छा क्यों नहीं है? वो सवाल भी हम पूछेंगे इंशाल्लाह ताला इस कोर्स के दौरान। सो आई होप यू इन्जॉय इंशाल्लाह, और आप दुआ करें कि उर्दू जो है वो रवानी से ज़बान से निकले इंशाल्लाह, और आपकी समझ में भी आए। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल हकीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
वेरी नाइस। तो आपको समझ आया कि इस वीडियो में क्या था? हाँ जी। बताओ फिर सबको। मुझे समझ आया कि अंकल वॉज नॉट इंटरेस्टेड टू लर्न कुरान बट दे टीच अस द कुरान। But now he is teaching. Yes, now he has started teaching. Yeah. तो इसकी जो सबसे ज्यादा अच्छी बात है, ये एपिसोड वन है, ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे रिक्वेस्ट आया था कि मैं कुरान और हम इस वीडियो पे रिएक्शन वीडियो बनाऊं, और आई थिंक कि ये एपिसोड वन मैंने सिलेक्ट किया है। इसके बाद के एपिसोड का हो सकता है आपने रिक्वेस्ट किया हो, बिकॉज ये इंट्रोडक्टरी सेशन था जिसमें उन्होंने अपने बारे में बताया था कि यू नो कि वो उन्होंने कैसे इंटरेस्ट आया, बिकॉज पहले तो ही हार्डली स्पेंड एनी टाइम हेयर इन पाकिस्तान, बट मोस्टली उनका टाइम यूएई, फिर जर्मनी एंड यूएसए में रहा है। और मोस्टली बिकॉज हमें पता है कि यूएस में 14 ईयर्स ही है स्पेंड, तो उसमें भी क्या होता है कि हाँ, तो क्या होता है हमारी कम्युनिकेशन जो लैंग्वेज ऑफ कम्युनिकेशन हो जाती है वो चेंज हो जाती है। ऑब्वियसली हम यहाँ पे रहेंगे, हम उसी लैंग्वेज में ज़्यादा कॉन्वर्जेशन करना प्रेफर करेंगे। तो सेम उनके साथ हुआ, ही वॉज यू नो नॉट इवन गोइंग टू दी मस्जिद, और कभी नमाज भी नहीं अदा कर रहे थे। बट एक दिन वो जब अपने ड्राइवर के साथ में थे, तो ड्राइवर जब नमाज पढ़ने के लिए गया तो ही वॉज सिटिंग आउटसाइड इन द कार ओनली, बट उन्हें थोड़ा सा गंदा फील हुआ कि मतलब देखो वो बंदा अंदर गया और मैं आई एम जस्ट सिटिंग ओवर हियर। तो उन्होंने क्या किया, वो भी मस्जिद में गए, ऑल्दो ही डिडंट नो कि वजू भी कैसे करते हैं, मीन्स जो वजू प्रॉपरली किया जाता है नमाज करने से पहले, ये सब लोगों को करना पड़ता है जितने भी मुस्लिम्स हैं, नमाज करने से पहले उन्हें प्रॉपरली वुजू करना पड़ता है, जिसमें उन्हें प्रॉपरली अपने हाथ पैर टखने वो सब वॉश करना होता है प्रॉपरली, उसके बाद ही वो नमाज स्टार्ट कर सकते हैं। तो उन्होंने वो बिना वुजू किए ही नमाज स्टार्ट कर दी थी, और उसके बाद में जब उन्हें थोड़ा सा इंटरेस्ट डेवलप हुआ, उसके बाद में उन्होंने क्या सोचा कि मैं मतलब चलो 500 टाइम की नमाज एक साथ में कर लेता हूँ, बट वो भी बिकॉज इट्स नॉट एट ऑल पॉसिबल। अगर अल्लाह ने आपको एक मैसेज दिया है कि ये 5 टाइम की नमाज है, 5 टाइम की, उन्होंने ये नहीं बोला कि 5 नमाज अदा करनी है, उन्होंने स्पेसिफिकली मैंशन किया है 5 नमाज, 5 टाइम्स की नमाज होगी एवरीडे, मतलब एवरीडे 5 टाइम्स। ऐसा नहीं है कि मतलब आप सोचो कि एक ही दिन में मैं 5 टाइम की नमाज अदा कर लूँ, तो ये तो सबको पता है, हो सकता है कि उन्हें नहीं पता हो इनिशियली बिकॉज ही हैज़ नॉट हैड एनी इंटरेस्ट इनिशियली, तो हो सकता है कि उन्हें ना पता हो कि कैसे करना है, बट तो इसीलिए उन्होंने सोचा कि मैं पांचों जो 5 नमाज हैं वो मैं एक ही साथ में कर लूँ, बट ये ऐसा नहीं है। कुरान में लिखा गया है 5 टाइम्स नमाज एवरी डे, एवरी सिंगल डे इन योर लाइफ आपको अदा करनी है, तो उसका स्पेसिफिक टाइम है। थोड़ा सा आई गेस की ग्रेस पीरियड होता है उसमें भी, कि वो आप लोग उसमें नमाज अदा कर सकते हो। और अभी मीन्स लैंग्वेज लर्न करना, अरबी उन्होंने सीखी टू अंडरस्टैंड द कुरान प्रॉपरली, बिकॉज क्या होता है कोई भी, इवन हम कोई बात भी करते हैं, जब मैं कोई बात कन्वे करूँगी किसी को, वो बंदा आगे कन्वे करेगा, तो दे आर मोर चांसेस कि वो कहीं ना कहीं कोई कुछ गैप रह जाएगा, बात एक जगह से दूसरी जगह जाते जाते। तो क्या है कि उन्होंने यही मेंशन किया है कि कुरान की जो असली खूबसूरती है वो अरबी में ही है, तो इफ़ यू हैव गुड नॉलेज अबाउट अरबी यू कैन अंडरस्टैंड द लैंग्वेज, तो यू वुड बी एबल टू अंडरस्टैंड कि व्हाट इज़ द मैसेज, कि कुरान क्या आपको मैसेज कन्वे करना चाहता है, आपको क्या बताना चाहता है। यू वुड बी इन अ बेटर पोजिशन टू अंडरस्टैंड दैट इफ़ यू हैव अ गुड नॉलेज अबाउट द लैंग्वेज। तो उन्होंने अरबी सीखी और 3+3 वीक्स टोटल 6 वीक्स का उन्होंने अरबी सीखने के बाद में नाउ ही टीचिंग टू अदर्स ऑल्सो, बहुत ही अच्छी है। और इसके बाद में हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में क्या है। इन्होंने 2 चीज़ें मेंशन की थी इसमें, तर्जुमा और तफसीर। तर्जुमा और तफसीर 2 वर्ड आए थे जो मुझे समझ में नहीं आया था कि उनका क्या मीनिंग है। अगर आप लोगों को पता हो इनका क्या मीनिंग होता है तो प्लीज़ राइट इन द कॉमेंट बॉक्स। और इसके अलावा जैसे है ना कि कुरान में उन्होंने बोला है कि एक एक वर्ड का एक अलग मीनिंग होता है, जो कि हम लोगों को तभी समझ आएगा जब हम लोग उसको प्रॉपरली समझेंगे या किसी ऐसे शख्स से बात करेंगे जिसको अच्छी नॉलेज है उसकी। तो आई डोंट नो कि मतलब कितने लोगों को एक्चुअली वो रियल कुरान जो है वो रियल कुरान ही कितने लोगों ने पढ़ा है, और जो उसकी ट्रांसलेशंस हैं, जो कॉपीज बनी हुई हैं जो अदर लैंग्वेजेस में भी है, तो एग्जैक्टली दोज बुक्स आर एबल टू कन्वे द सेम मैसेज। जैसे कि अभी नुमान अली साहब ने बोला था कि मतलब इट्स नॉट पॉसिबल कि एग्जैक्ट मीनिंग उनका ट्रांसफ़र हो सके।
तो ये चीज आप मुझे बताना कि इज इट पॉसिबल कि अगर वो बिकॉज मुझे काफी इंटरेस्ट हो रहा है, मतलब कुरान इज अ होली बुक, जैसे सारी अलग धर्मों की भी होती हैं होली बुक्स, इन द सेम वे कुरान इज ऑल्सो होली बुक, बट उसमें ऐसा क्या है जिसमें मतलब इतना ज्यादा उसके ऊपर अटेंशन दी जाती है इवन। तो मतलब आई एम सरप्राइज कि कुरान में ऐसा क्या है कि मतलब वी शुड नो अबाउट दैट। तो अभी तो मुझे थोड़ी सी क्यूरियोसिटी हो रही है ज्यादा, तो आई थिंक मैं इनका नेक्स्ट वीडियो पे भी रिएक्शन वीडियो बनाऊंगी जिसमें इनका फर्स्ट जो लेक्चर होगा उसे अटेंड करती हूँ और उसमें देखती हूँ कि इन्होंने क्या एग्जैक्टली मेंशन किया है कि कुरान के बारे में, बिकॉज अभी तो मुझे भी क्यूरियोसिटी हो रही है कि थोड़ा सा पता तो चले कि कुरान में एग्जैक्टली क्या चीज़ मेंशन है एंड हाउ इट कैन चेंज द लाइफ ऑफ द पर्सन, क्योंकि एवरी सेकेंड डे जब भी सुनो ये बंदा कन्वर्ट हो गया, शी गॉट रिवर्टेड, ही गॉट रिवर्टेड, तो होता है ना कुछ तो ऐसी चीज़ होगी कि लोगों को ज़्यादा इंटरेस्ट आ जाता है। तो आई एम ईगर टू नो कि आज एक्चुअली कुरान में ऐसा क्या है, तो मैं ज़रूर इनका नेक्स्ट लेक्चर देखूंगी और उसके बाद अगर मुझे कन्फ्यूज़न रहता है तो माई लवली ऑडियंस यू ऑल आर हेयर टू हेल्प मी टू अंडरस्टैंड। तो ठीक है, आज की मैं वीडियो यहीं पे ख़त्म करती हूँ जी, बाय लव बाय। यू ऑल, लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर, मीट इन द नेक्स्ट वीडियो पार्ट टू, ओके जी, बाय बाय।